हेलो दोस्तों, हम आपको एक रूम की वायरिंग करना सिखाएंगे डायग्राम के साथ। देखिए दोस्तों, कैसे एक रूम की वायरिंग किया जाता है। देखिए दोस्तों, इसमें एक बल्ब, दो बल्ब, दो बल्ब हो गया और एक फ़ैन हो गया। दो बल्ब, एक फ़ैन की वायरिंग होगी। और यहाँ पे ये दो दो बल्ब को चलाने के लिए दो स्विच, एक फ़ैन को चलाने के लिए फ़ैन स्विच और एक रेगुलेटर स्विच। ये हमारा हो गया इंडिकेटर, ये हमारा हो गया फ्यूज, ये हमारा एक सॉकेट और ये स्विच। सॉकेट को चलाने के लिए इस स्विच से एक सॉकेट का कनेक्शन होगा और ये तो दो बल्ब का कनेक्शन हो गया, ये फैन का। तो दोस्तों, हमारा जो ये मेन यानी बोर्ड से लाइन होके आएगी एमसीबी से, वो यहाँ से होके आएगी अर्थिंग फेस, और एक हमारा होके आएगा न्यूट्रल। तो दो तो तीन सप्लाई हो गई, अर्थिंग, फेस और न्यूट्रल। वो सीधे फ्यूज में आएगी। तो दिखाते हैं आपको, ये हो गया फ्यूज में, यहाँ पे इन हो गया और फ्यूज से होकर के हमारा कहाँ जाएगा, स्विच में। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ पे इसका भी वायरिंग कर देते हैं न्यूट्रल का। देखिए दोस्तों, यहाँ से हमारा न्यूट्रल जाएगा, तो ये न्यूट्रल सीधे हम कहाँ देंगे, ये हो गया हमारा सॉकेट। सॉकेट के दूसरे वाले हिस्से पे ये हो गया लाइन, ये हो गया न्यूट्रल, फेस और न्यूट्रल। तो हमको क्या पे, फेस पे नहीं देना है, जो न्यूट्रल दिया हो गया है उसी पे देना है। तो हम यहाँ से लाते हैं सप्लाई, कनेक्शन यहाँ से लाएंगे और यहाँ पे न्यूट्रल लिखा गया है, तो यहाँ पे सीधे न्यूट्रल में कनेक्ट कर देंगे। अब हमारा क्या बचा है, न्यूट्रल। तो न्यूट्रल हमको अभी रहने देना है, पहले इसका हम लोग वायरिंग करेंगे, उसके बाद इसका वायरिंग करेंगे कंपोनेंट का। तो हम पहले वायरिंग करते हैं, सब में देते हैं फेस। तो फेस देते हैं, तो यहाँ से हमारा हो गया, यहाँ से हमारा निकलेगा लाइन, फेस निकलेगा और यहाँ पे फेस, यानी सबके एक एक कंपोनेंट में फेस हमको दे देना है। यहाँ पे फेस का कनेक्शन हो गया और यहाँ पे तीन स्विच हैं, तो तीनों स्विच के निचले हिस्से में फेस देना है। तो तीनों स्विच के निचले हिस्से में फेस देना है, तो हम फेस का कनेक्शन पहले कर देते हैं। ये हो गया और ये हो गया फेस का कनेक्शन। और हमको फेस यहाँ से तो न्यूट्रल आ गया सॉकेट में, तो सॉकेट में न्यूट्रल तो आ गया, इसको चलने के लिए फेस की आवश्यकता है। तो जब तक फेस नहीं देंगे ये चलेगा नहीं, तो हम यहाँ से फेस निकाल के यहाँ देंगे। तो हमारा स्विच के जो एक टर्मिनल है, ये वहाँ से इसको कनेक्शन कर देंगे, तो ये हमारा मिल जाएगा फेस के लिए। यहाँ पे इसको फेस का सप्लाई मिल गया और ये इस स्विच से चलेगा सॉकेट। और हमको देना है अब क्या, एक बल्ब हो गया, दो बल्ब हो गया और एक फैन। दो बल्ब, एक फैन का कनेक्शन करना है और ये हमारा इंडिकेटर का भी करना है साथ में। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, हमको फ़ैन का कनेक्शन करेंगे। तो फ़ैन का ये हो गया रेगुलेटर, ये हो गया स्विच, यहाँ से स्विच। तो हम इसको क्या देंगे, पहले फेस देंगे, उसके बाद न्यूट्रल देंगे। तो फेस हमारा यहाँ से निकलेगा और यहाँ पे आके मिल जाएगा। ये हमारा रेगुलेटर से हो गया। अब हमको देना है यहाँ से, तो यहाँ से निकल के आएगा और ये सीधे एक टर्मिनल में जाएगा, यानी फैन में। और यहाँ पे फ्यूज मिल गया, फेस तो मिल गया। अब हमको इसको चाहिए न्यूट्रल, तो न्यूट्रल का कनेक्शन अभी हम करेंगे। पहले सभी में फेस रनिंग कर लेते हैं। ये हो गया बल्ब का, बल्ब के ये दो पॉइंट हैं, एक इस बल्ब के लिए, एक इस, दो पॉइंट मतलब दो स्विच, एक इस बल्ब के लिए और एक इस बल्ब के लिए। तो चलिए हम दोनों को देते हैं फेस। यहाँ से हमारा फेस होके निकलेगा और यहाँ पे फेस इस बल्ब में चला जाएगा, इसको फेस मिल गया। और ये बल्ब बचा, तो इसको भी हमको फेस देना है। चलिए हम यहाँ से फेस देते हैं, यहाँ से निकलेगा और इस तरह ये आएगा और यहाँ से होके फेस निकलेगा इस स्विच से, और ये सीधे फेस इसको रनिंग हो जाएगा। अब हमको सभी का फेस हो गया, देना है न्यूट्रल। तो न्यूट्रल देना है, ये अभी बाकी। देखिए दोस्तों, ये तो कंपोनेंट है, न्यूट्रल तो दे दी, फेस देना है, अब न्यूट्रल देना बाकी है। तो चलिए हम न्यूट्रल देते हैं। तो न्यूट्रल या तो हम यहाँ से भी रनिंग करके सबको न्यूट्रल दे सकते हैं, या तो हम सीधे यहीं से डायरेक्ट, चलो यहीं से हम डायरेक्ट देते हैं। आप लोग को जहाँ से अच्छा लगे वहाँ से करिएगा, या तो यहाँ से करिएगा या तो यहाँ से करिएगा। तो हम यहीं से न्यूट्रल दे देते हैं। ये न्यूट्रल हमारा निकलेगा, ये न्यूट्रल सीधे यहाँ जाएगा, ये न्यूट्रल, यहाँ से न्यूट्रल इसको मिल गया, ये बल्ब को न्यूट्रल मिल गया यहाँ से और फेस मिल गया इस स्विच के द्वारा। तो ये दोनों, ये बल्ब ग्लो करेगा जब कनेक्शन करेंगे। तो अब फैन को भी न्यूट्रल देना है और एमसीबी को।
क्योंकि किसी भी कंपोनेंट को चलने के लिए न्यूट्रल और फेस का होना ज़रूरी है। तो जब तक न्यूट्रल और फेस नहीं मिलेंगे तब तक वो चलेगा नहीं। तो चलिए हम इसको फैन को भी न्यूट्रल दे देते हैं। तो यहीं से निकाल के हम इस फैन को न्यूट्रल दे देते हैं और ये हमारा बल्ब हो गया। इसको भी चलने के लिए न्यूट्रल का तो आवश्यकता है ही। तो चलिए हम यहीं से निकाल के यहाँ से निकाल देते हैं और यहाँ से न्यूट्रल करके इस तरह पास आउट करके ये हमारा यहाँ से हम इसको न्यूट्रल दे देंगे। बल्ब का भी न्यूट्रल हो गया, इसका भी न्यूट्रल फेस हो गया, इसका भी न्यूट्रल और फेस हो गया। चलिए अब हम आप यहाँ से देखते हैं हमारा फेस हो गया। ये एक स्विच से फेस हो गया, जो बल्ब को फेस और न्यूट्रल मिल गया। ये दूसरे स्विच से बल्ब को फेस और न्यूट्रल मिल गया। और यहाँ पे हमारा सिर्फ क्या बचा है, वायरिंग करनी है। इंडिकेटर, इंडिकेटर को हम फेस भी देना पड़ेगा और न्यूट्रल भी। तो हम यहाँ से ला करके न्यूट्रल इसको दे देंगे। ये हमारा न्यूट्रल का कनेक्शन हो गया। तो किसी भी कंपोनेंट को चलने के लिए न्यूट्रल की तो आवश्यकता होती है। तो चलिए हम इसको न्यूट्रल भी देते हैं। तो न्यूट्रल हम कहाँ, न्यूट्रल तो दे दिए, न्यूट्रल तो दे दिए, हमको फेस देना है। तो फेस दोस्तों हम कहाँ से लाएंगे, तो फेस, ये हमारा फेस का दूसरा टर्मिनल हो गया और यहाँ पे फेस। तो हम इसको फेस देंगे, यहाँ से हमारा फेस होके निकलेगा और यहाँ पे सीधे हम यहाँ से ला करके इसमें दे देंगे। तो हमारा इसका भी कनेक्शन हो गया, न्यूट्रल भी मिल गया और फेस भी मिल गया। इस स्विच के जरिए फेस भी मिल गया और न्यूट्रल। ये डायरेक्ट फेस फेस, यहाँ से फेस, ये फेस हो गया, न्यूट्रल भी मिल गया दोस्तों। अब हमको क्या चाहिए, ये हमारा सीधे एमसीबी से कनेक्शन हो गया। यहाँ से एमसीबी का कनेक्शन करेंगे और आपके मकान में अर्थिंग है तो आप अर्थिंग का कनेक्शन करिएगा। ये सीधे आएगा यहाँ से, ये सॉकेट हो गया, सॉकेट के मोटे वाले टर्मिनल में अर्थिंग दे दी, अर्थिंग का कनेक्शन कर दिए, बाकी तो सब हो गया है। चलिए हम आपको एक बार फिर से इसका रीजन करा देते हैं। तो दोस्तों ये हमारा हो गया रूम का बोर्ड, जिसमें हमको रूम का कनेक्शन करना है, जिसमें ये बल्ब, दो बल्ब और एक फैन, इसका हमको वायरिंग करना है। तो हमारा बल्ब को चलाने के लिए 2 सॉकेट स्विच लगेगा और फैन को चलाने के लिए एक स्विच लगेगा। तो हम इसका वायरिंग करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये 1 2 3 4 स्विच है हमारा और एक सॉकेट, एक हमारा फ्यूज हो गया, एक हमारा इंडिकेटर हो गया। तो हम इसका कनेक्शन करते हैं। ये मेन कनेक्शन आएगा, यानी मेन न्यूट्रल और फेस। तो फेस आएगा सीधे फ्यूज में, फ्यूज से हम करेंगे एक स्विच में, स्विच से सीधे देंगे हम इंडिकेटर में। इसका फेस का कनेक्शन हो गया। हम नीचे वाले में चलते हैं। तो इसका भी हमको फेस का कनेक्शन करना है। तो हम ये नीचे में पहले फेस दे देंगे सभी में, उसके बाद इसमें भी फेस देना है, तभी तो ये चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। और हम इसको सीधे यहाँ से न्यूट्रल ला करके न्यूट्रल भी दे देंगे। और यहाँ पे ये हो गया। और बल्ब को चलने के लिए यहाँ से दे दिए हैं और दूसरी बल्ब को चलने के लिए यहाँ से दे दिए हैं। फैन को चलने के लिए यहाँ से दे दिए हैं। और हमारा ये बचा है कनेक्शन फेस देना। तो चलिए इसको भी हम फेस देते हैं, क्योंकि इन सभी को तो फेस मिल गया, ये तो चलेंगे, ये अब इसको मेन फेस देना बाकी है यहाँ पे नीचे वाले हिस्से में। तो चलिए हम इसको देते हैं। तो हम चाहे इधर से लाएं या तो इधर से लाएं, तो हम यहीं से ला देंगे, यहीं से निकाल के, यहाँ से निकाल के इस तरह लाएंगे और इस तरह से करके ऐसे ला के या तो इसमें दें या तो इसमें दें या तो इसमें दें, किसी में दें, फेस मिलना चाहिए। तो हम सीधे ला के बीच में देंगे ताकि दोनों को वोल्टेज बराबर बराबर बांट सके, इधर भी बराबर इधर भी। तो इसी में देना चाहिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, आपको हमारे वीडियो को लास्ट तक बने रहे।